खाली है। कच्ची खा गया, क्या खाएगा तुम? चिड़िया खुद ही आके खा जाएगी बेटे। ये ले लो, फ्री मेरे हाथ में आपसे। वो खाते तब और जब खाते थे मजे लिया। हाँ ये लीची खाई। सबको अच्छी साफ सुथरी मिलेगी तो दूंगा आपको। ये लगे इतनी ढेर सारी मेरे देखो वो ठीक है। वो मुझे बताए कौसी कौसी ठीक है। वो बताए कौसी कौसी ठीक है। कौसी कौसी उसको खाते हैं। और मैं बताती हूँ कि आपको नहीं पता। गलती से गलती थोड़ी होती है। हाँ पूरे काम में ये है। मुझे आगे भी हो जाए। तो आपको आगे चल के ना दादी वाउसी कैसे चले? वाउसी कैसे बांधने हैं? तो आ जाओ और कब है चले। हाँ ये मामा ये भी ठीक है। फुल ठीक है। डैडी बैठा है। चलो मैं
खाओगी तो कच्ची है बेटे। अच्छी तो यहाँ आलू बुखारा है, यहाँ एप्रिकॉट है। क्या है? आलू बुखारा लग रहा है मुझे, है ना? है आलू बुखारा है। प्लम है, प्लम। है प्लम प्लम है लेकिन कच्चा है अभी।